ये आ गया NS। NS पीछे नहीं कर सकते। NS नहीं कर सकता पीछे MT को। अपने पास एक्रापोविक का ताकत है गाइस, पीछे नहीं कर सकता। क्या ही रिएक्शन मिलते हैं यार लाउड एग्जॉस्ट को। यार बहुत पावर है MT में, बहुत। एग्जॉस्ट लगाने के बाद पावर डबल हो गया है, एकदम फील होता है, बाइक मक्खन की तरह चलता है। बट एक ही प्रॉब्लम है पुलिस का, ठीक है, बाइक सीज हो सकते हैं। ओके, मैं तो रेकमेंड करूँगा मत लगाना। अगर तुम लोगों के एरिया में पुलिस का बहुत प्रॉब्लम है तो मत लगाना, बाइक सीज कर देंगे वो। ध्यान से। क्या साउंड है यार, आई एम इन लव। ये म्यूजिक है मेरे लिए। ओह बॉय, पता नहीं GoPro कब तक चलेगा। इसका बैटरी बहुत, क्या बोलूँ, एक ब्लॉक तो निकल जाता है, बट पता नहीं अब कब तक चलेगा। ठीक है, तुम लोगों के लिए मस्त फ्लाई बाय रिकॉर्ड कर लिया मैंने, वो यूट्यूब में दे दूंगा, मतलब वीडियो के मिडिल में दे दूंगा। ठीक है,
बैकफायर। इसका क्रैकल्स सबसे ज़्यादा पसंद आता है मुझे। एग्जॉस्ट लगाया था मैंने लुक्स के लिए, कुछ ज़्यादा लाउड हो गया यार एग्जॉस्ट। क्या करूँ यार, डीबी किलर तो ऑर्डर कर दिया मैंने, ठीक है। डीबी किलर को लगा के देखेंगे, अगर लाउडनेस थोड़ा कम हुआ तो यही एग्जॉस्ट रहेगा, अगर लाउड ऐसे ही रहा तो स्टॉक एग्जॉस्ट फिर से लगाना पड़ेगा। बहुत दुख लगेगा यार, बहुत मिस करूँगा एग्जॉस्ट। इधर रुकता है थोड़ा। चलो खाना पीना हो गया, राइड भी हो गया, वीडियो भी हो गया, अब चलते हैं घर, ठीक है। 30% चार्ज है गोप्रो में। हाँ है।
आज अपना भाई आ गया राइड में, सो मज़ा आया राइड करके, वरना मैं अकेले जाता हूँ राइड पे। बताना ओके वीडियो कैसा लगा, 1K करा दो, 1K होने ही वाला है, ठीक है। और क्या, लाइक कर देना, वीडियो पसंद आई हो तो। मेहनत कर रहा हूँ ओके। मेरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं मिलेगा आपको गोप्रो लगा के कोई राइडर, ठीक है, वही फास्ट टू लगता है। और ऐसा एमटी भी नहीं मिलेगा आपको फुली मॉडिफाइड, फुल सिस्टम एक्राबॉबिक लगाया हो मैंने, और क्या चाहिए बताओ। কালীবাড়ি দিয়ে যাই, কালীবাড়ি হয়ে যাই। राइड में अगर एक और बाइक हो जाए ना तो बहुत मज़ा आता है राइड करने में, और उसके साथ फुल सिस्टम एक्राबॉबिक हो तो और क्या चाहिए। साउंड तो म्यूजिक जैसा है एग्जॉस्ट का। भाई के साथ राइड करके बहुत मज़ा आया आज। भाई का इंस्टाग्राम अकाउंट मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, भाई को भी सपोर्ट करो, वो भी वीडियो डालता है इंस्टाग्राम में, ठीक है, फॉलो कर देना। अगर जानना हो तो बताना, कुछ जानना हो मेरे बाइक के बारे में तो इंस्टाग्राम में आ जाना, हर एक का डीएम का रिप्लाई करता हूँ मैं, ठीक है। कमेंट का भी, हर एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ मैं, ठीक है। तो इतना प्यार सपोर्ट दिखाने के लिए लव यू ऑल। ऐसे ही प्यार सपोर्ट दिखाते रहो, कंटेंट आते रहेंगे ऐसे ही, ठीक है। क्रैकल्स मिस हो गया, क्रैकल्स। ये लो क्रैकल्स। कैमरा एंगल तो अच्छा ही आ रहा होगा। बस घर तक गोप्रो का चार्ज हो। ये एग्जॉस्ट बहुत लाउड है यार, अगर पुलिस ने पकड़ लिया तो वो बाइक सीज हो सकता है। डीबी किलर जल्दी आ जाए, कल आएगा आई थिंक सो, कल आएगा। अगर डीबी किलर इंस्टॉलेशन वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना मुझे, ठीक है। अगर डीबी किलर से लाउडनेस कम नहीं हुआ तो स्टॉक एग्जॉस्ट में फिर से शिफ्ट होना पड़ेगा। कोई सलूशन नहीं है यार, सलूशन नहीं है।
चलो घर घर पहुंचने ही वाला हुआ अब। राइड तो मस्त फुलांता भाई वाला राइड था। चलो घर पहुंच गए। चलो बाइक का लुक चेक करो, उसके बाद वीडियो को एंड करते हैं, ठीक है। ऐसा एमटी मिलेगा किसी तो भी डिस्ट्रिक्ट में नहीं है। चलो एक और सब्सक्राइबर, ठीक है। थैंक यू सो मच। तुम्हारा नाम क्या है भाई? रमेश मकबूल। ओह कोल्ड ड्रिंक। चलो वीडियो को एंड करते हैं, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों को, एमटी लवर को, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं आपको, ठीक है। तो लव यू ऑल, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो, ओके। कुछ जानना हो तो इंस्टाग्राम भी है और यूट्यूब भी है, कमेंट कर देना, इंस्टाग्राम में आ जाना, डीएम कर देना, हर एक का रिप्लाई करूँगा मैं। बाय बाय, लव यू ऑल।